दोस्तों, क्या आपको पता है जादूगर हम लोगों को कैसे बेवकूफ बनाता है? तो आज इस वीडियो में बताता हूँ, वीडियो को एंड तक जरूर देखें। ये जादूगर एक चाकू लेता है और उसे अपने मुंह में भोंकता है और ये देखने में काफी क्रेजी लगता है। बिना खून बहे कैसे इसके मुंह के अंदर चाकू चला गया, आखिर क्या है इसके पीछे का राज? उसे देखने से पहले चलो आज देखते हैं माँ के लिए कौन कौन इस वीडियो को लाइक करता है और चैनल को सब्सक्राइब करता है। ऐसा करने से मम्मी आपको बहुत सारा गिफ्ट देगी। चलिए आपको बताता हूँ इस जादू के पीछे का राज। जादूगर हम लोगों को बेवकूफ बनाता है और अपने मुंह के अंदर पहले से एक चाकू का छोटा सा टुकड़ा अपने मुंह के अंदर रख लेता है और ये कार्टून वाला चाकू लेता है क्योंकि इसमें स्प्रिंग लगा रहता है। जैसे ही जादूगर ऊपर की तरफ चाकू को भोंकता है और ये देखने में ऐसा लगता है कि रियल में इसने अपने मुंह में अपना चाकू भोंक लिया है, लेकिन ऐसा कुछ होता नहीं है।